कुकिंग कंटेंट जिसमें मिलियंस पे व्यूज आते हैं। तो मैं बनाने वाला हूँ 2 मिनट वाली मैगी, क्योंकि मैं देखने वाला हूँ क्या ये मैगी सच में 2 मिनट में तैयार हो सकती है। और इसको बनाने के लिए मैं यूज करने वाला हूँ कॉपर प्लेटेड मटेरियल, क्योंकि इसके अंदर चीजें ज्यादा जल्दी पकती हैं। तो टाइमर और गैस को ऑन करने के बाद मैं पहले गैस को हाई फ्लेम में रखता हूँ। यार तो यहाँ टाइम बहुत कम है अपने पास और 40 सेकंड बीत भी चुके हैं। तो यहाँ मैं मैगी को छोटे छोटे टुकड़ों में जल्दी से डाल देता हूँ। उसके जस्ट 10 सेकंड बाद मैं मसाले को भी जल्दी से डाल देता हूँ। गाइज ये क्या, यहाँ तो 1.5 मिनट बीतने वाले हैं, इतना टाइम बीत गया पता ही नहीं चला। तो अब बस टाइम खत्म ही होने वाला है। 3, 2, 1 खत्म। तो अब सिर्फ इसको टेस्ट करके देखना है क्या सच में ये 2 मिनट वाले नूडल्स 2 मिनट में पक सकते हैं। ये क्या गाइस, ये तो ठीक से पका ही नहीं।